ऑनरेबल मेयर ईटानगर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन हु इज काइंड एनफ टू ग्रेस दिस लवली एंड हेल्दी अकेजन एज द चीफ गेस्ट श्री तामे पासान सर रेस्पेक्टेड श्री न्योमाई जी सेंटर हेड ऑफ स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ईटानगर सेंटर डॉक्टर ए के पांडे सर हेड डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स डीएनजीसीआई श्री बते मोयल जी कोऑर्डिनेटर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी फॉर दिस फिट इंडिया वीक श्री एल आर सिंह जी पीईटी एज वेल एज द मेंबर ऑफ ऑर्गेनाइजिंग कमेटी श्री गोकेड़ी जी द सीटीओ एनसीसी एंड मेंबर ऑफ ऑर्गेनाइजिंग कमेटी ऑफ दिस इवेंट माय डियर एस्टीम्ड कलीग्स फ्रॉम वेरियस डिपार्टमेंट्स ऑफ द कॉलेज द नॉन टीचिंग स्टाफ द लाइब्रेरियन द मीडिया पर्संस द अदर डिग्निटरीज थ्री ब्रिलियंट एथलीट्स हु आर अमंगस्ट अस एंड हु हैव रिप्रेजेंटेड अरुणाचल प्रदेश एट नेशनल लेवल बॉक्सिंग चैंपियनशिप आउट ऑफ द थ्री आई फील प्रिविलेज्ड टू शेयर वन इज आवर ओन स्टूडेंट फ्रॉम डी एन कॉलेज एंड टू फ्रॉम डिफरेंट हायर सेकेंडरी स्कूल्स एंड दे हैव बीन इन्वाइटेड हियर ऑन दिस अकेजन इन फुलफिलमेंट ऑफ द एसओपी ऑफ साई एज पर द गाइडलाइंस माई डियर एनसीसी कैडेट्स NSS volunteers and students from various departments selected to represent their departments in this event and the players who will be knocking their horns in today's match football matches NSS girls NSS boys And again, NCC girls, NCC boys. So these four football teams will be playing today as part of this Fit India Week. Fit India movement was launched in a very big way by our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji on 29th August 2019. So, This is the fifth edition of Fit India Week. Some of us need to be clear about the fact that though this Fit India Week is being launched, inaugurated, kicked off today on 30th January 2024, but this is the Fit India Week of 2023 because if I'm not mistaken from 15th November to 31st January this is the slot within this slot Fit India Week is to be celebrated for the year 2023 this is why this is fifth edition this is not for 2024 this is for 2023 and the government ministry of sports and youth affairs had fixed 15 November to 31 January for celebrating this fit india week of 2023 so now the question arises why this movement fit india movement was launched in 2019 Our visionary, vibrant, honorable Prime Minister Narendra Modi ji firmly believes that Fit India
is Hit India. Fit India is a strong India, healthy India. So on 29 August 2019, when this movement was initiated, launched, the Honorable PM gave a call for every citizen that it is our prime duty to spare some time for physical activity. Why? Because we all have now become a little sedentary in our lifestyle. Long hours of sitting and then lying in bed. Physical movement, physical activity, physical exercises have gone down. And this is why, by launching this movement, Fit India Week, and to celebrate it every year in institutions especially, we want that we Indians become fully fit and healthy, whether we are students, we are teachers, we are engineers, we are doctors, we are farmers, we are entrepreneurs, businessmen, whatever be our occupations and professions. But if we are not physically fit, if we are not healthy, we won't be able to contribute to the fullest. This is why we have to spare some time, minimum 30 minutes, 40 minutes every day for some physical exercises. We can have brisk walk, we can go for jogging, we can run, we can go for yogas, or we can do physical activities if the destination, somewhere we are going and it is 2 kilometers, 3 kilometers, 1 kilometer, or not very far, we can prefer to move on foot, go for on foot. If you are going for tall buildings like in our secretariat, no need using lift, prefer to go by stairs so that you get exercise. And the more physical exercises, physical activities, it will contribute to keep us fit. Because if we are not fit, if we are not healthy, if we don't take exercise, if we don't do something to keep ourselves healthy and fit, तो क्या होगा? हम बीमार होंगे, हमारी स्टामिना कम होगी, इम्यूनिटी कम हो जाएगी. हम अपनी ड्यूटी, चाहे कोई भी हमारी ड्यूटी हो, स्टूडेंट्स के लिए क्या ड्यूटी है? पढ़ाई करने की ड्यूटी है, तो अच्छे से पढ़ाई नहीं हो पाएगी, एग्जाम में रिजल्ट अच्छा नहीं होगा. टीचर्स की ड्यूटी है पढ़ाना, गाइड करना एंड स्टूडेंट्स को सही दिशा में ले जाना. तो अपनी ड्यूटी टीचर्स भी तभी कर पाएंगे जब वो फिट हैं, हेल्दी हैं. उसी तरह डॉक्टर्स हों, इंजीनियर्स, किसी भी प्रोफेशंस वाले के लिए ये बहुत जरूरी है कि स्वास्थ्य ठीक रहे, अपना ख्याल रखें. तो ये इस माध्यम से ये जो हम लोग मनाते हैं आज, ये फिफ्थ एडिशन है फिट इंडिया वीक का, इससे अवेयरनेस क्रिएट करना है. तो इसमें इसको मार्क करने के लिए खेल कूद, फुटबॉल, आउटडोर गेम्स है, या एस्से राइटिंग कंपटीशन है, डिबेट कंपटीशन है, क्विज कंपटीशन है, डिस्कशन है अबाउट फिटनेस, इंपॉर्टेंस ऑफ फिजिकल फिटनेस, बिकॉज देयर इज साउंड माइंड इन साउंड बॉडी. तो इसलिए हमको अभी से अवेयरनेस क्रिएट करना है अपने फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, फैमिली में, गांव में, विलेजेज में, डिस्ट्रिक्ट्स में, स्टेट में, और तब पूरे राष्ट्र में. तो हमारा राष्ट्र और भी सशक्त होगा, और भी शक्तिशाली होगा, और भी मजबूत होगा. तो ये इस फिट इंडिया वीक के माध्यम से लेट अस टेक वो दैट वी विल नॉट ओनली कीप आवरसेल्फ्स फिट एंड हेल्दी, रादर वी विल ऑल्सो क्रिएट mass awareness among our friends, among our classmates, among all those who study in our institutions, among our villagers and the people around us, so that we take care of ourselves, we be fit and healthy. Lekin jahan fitness ki baat hai, main thoda aur aage badhunga. फिजिकल एक्सरसाइज तो चाहिए, फिजिकल एक्टिविटी चाहिए. बैडमिंटन खेलो, फुटबॉल खेलो, क्रिकेट खेलो, वॉलीबॉल खेलो, बास्केटबॉल खेलो, ये सब चाहिए. लेकिन इसके साथ साथ
थोड़ा सा खान पान में भी संयम की जरूरत है टू कीप फिट एंड हेल्दी। आपका टाइम टेबल, ऑर्गेनाइज्ड लाइफ भी जरूरी है, डिसिप्लिन्ड लाइफ जरूरी है, पॉजिटिविटी जरूरी है, सकारात्मक सोच जरूरी है, क्योंकि अगर माइंड में चलता रहेगा कुछ गड़बड़, निगेटिविटी और बैड थॉट्स, तो आपको अच्छी नींद नहीं आएगी। अच्छी नींद नहीं आएगी तो फिर आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा। तो बहुत जरूरी है कि फिजिकल एक्टिविटी के साथ साथ अनुशासित जीवन व्यतीत करें, ऑर्गेनाइज्ड एंड डिसिप्लिन्ड लाइफ। इसका अर्थ है आपको अर्ली टू बेड, अर्ली टू राइज मेक्स ए मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, वो फॉर्मूला को एडॉप्ट करना होगा। टाइम पे सोना होगा, ऐसा नहीं कि रात भर आप सोशल मीडिया कर रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, तो रात भर जब जगोगे दिन में कैसे काम करोगे, कैसे पढ़ाई करोगे, तो स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, वो भी फिटनेस को अफेक्ट करेगा। तो जरूरी है कि डिसिप्लिन्ड लाइफ, टाइम पे सोना, टाइम पे जगना, टाइम पे एक्सरसाइज करना, योगा करना, मेडिटेशन करना, टाइम पे ब्रेकफास्ट लेना, लंच लेना, फिर जो भी मील्स है डिनर लेना। उसके बाद ये भी इम्पोर्टेंट है फिटनेस के लिए और हेल्दी लाइफ के लिए कि आप क्या खाते हो। अगर आप कोल्ड ड्रिंक्स पियोगे, जंक फूड खाओगे और गड़बड़, तो आपका फिटनेस सही नहीं रहेगा, हेल्थ ठीक नहीं रहेगा। तो आपको जानना है व्हाट इज न्यूट्रिशियस फूड, व्हाट इज गुड फूड फॉर योर हेल्थ, व्हाट इज बैलेंस्ड डाइट, किसमें विटामिन ए है, किसमें विटामिन सी है, किसमें विटामिन डी है, किसमें ई है, हमारे शरीर को कितनी जरूरत है, फिर वो भी कैलोरीज कितनी चाहिए, वो भी हमको जानना है, उस हिसाब से लेना है। एंड पर्सन टू पर्सन, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है। अब खली द ग्रेट, वो जितना कैलोरीज उसको चाहिए, या जो एक लेबर है, मजदूर है बेचारा, दिन भर पसीना बहाता है, उसको ज्यादा कैलोरीज चाहिए, ज्यादा खाने का है। लेकिन जो लोग हम लोग 8 घंटे अगर टेबल पे काम करते हैं, कुर्सी पे बैठते हैं, सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है, तो हमारी रिक्वायरमेंट कम है कैलोरीज की, तो उसी हिसाब से खाना है। आज गरीब लोग कम बीमार पड़ते हैं, जो कम खाते हैं वो कम बीमार पड़ते हैं, ज्यादा धनी लोग जो ज्यादा खाते हैं, जितनी कैलोरीज की आवश्यकता है उससे अधिक लेते हैं, तो वो बीमार होते हैं। तो विद दिस वंस अगेन एज बीइंग हेड ऑफ द फैमिली, आई ऑल्सो एक्सटेंड हार्टी वेलकम टू ऑनरेबल चीफ गेस्ट, द अदर डिग्निटीज गेस्ट्स, एंड टू माय कलीग्स, स्टूडेंट्स, मीडिया पर्संस, एंड टू ऑल हु हैव मेड टुडेज दिस प्रोग्राम अ ग्रैंड सक्सेस, वेलकमिंग ऑल ऑफ यू। दिस से वंस अगेन ऑल ऑफ यू से फिट इंडिया इज हिट इंडिया, fit India is hit India, we will keep ourselves fit and healthy. Thank you so much.